कौन कहता है कि नेचर और सिग्नेचर कभी बदला नहीं करते। अगर जिंदगी की ठोकर लगे तो नेचर बदल जाती है और अंगूठे पे ठोकर लगे तो सिग्नेचर बदल जाती है। और सबसे बड़ी कमाल की बात तो यह है दोस्तों कि वक्त के साथ सब कुछ बदल जाता है। पहले जिसे लोग ठेंगा कहते थे अब उसे लोग लाइक कहते हैं। कहते हैं वैज्ञानिकों ने अपनी जान लगा दी नाम को दस्तखत बनाने में, कि वैज्ञानिकों ने अपनी जान लगा दी नाम को दस्तखत बनाने में, मगर एक कमबख्त जमाना फिर से अंगूठे पे आ गया।